نحمده ونصلي على رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین کرام ہمارا آج کا موضوع رمضان المبارک کی اہمیت ہے رمضان کا مہینہ مسلمانوں کے لیے پورے سال میں سب سے پیارا مہینہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر لوگوں کو یہ معلوم ہو جائے کہ رمضان کیا چیز ہے تو میری امت تمنا کرے کہ سارا سال رمضان ہی رہے ہر شخص سمجھتا ہے کہ سال بھر کے روزے رکھنے آسان کام نہیں ہے مگر اس مہینے کی برکتوں اور ثواب کے مقابلے میں لوگ یہ تمنا کریں گے کہ اے کاش رمضان پورا سال رہے اگر انہیں معلوم ہو جائے کہ اس میں کیا ہے اس کی کتنی برکت ہے اس میں کتنی رحمتوں کا نزول ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کے مہینے میں چار چیزوں کی کثرت کیا کرو جن میں سے دو چیزیں تو صرف اللہ کے رضا کے واسطے ہیں اور دو چیزیں ایسی ہیں جس کے سوا تمہارا چارہ بھی نہیں ہے پہلی دو چیزیں جن سے تم اپنے رب کو راضی کر سکتے ہو وہ کلمہ طیبہ ہے اور استغفار کی کثرت ہے یعنی رمضان کے مہینے میں ان دو چیزوں پہ اہمیت پہ توجہ دو ان دونوں چیزوں کو اپنے پاس سب سے زیادہ اہمیت دو ایک تو کلمہ طیبہ کا بہت کثرت سے ورد بھی کرو اس کے معنی و مطالب پہ غور بھی کرو کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہم سے عہد لیا اور یہ جو ہم نے بار بار اس کو کہا اور جس کو کہہ کے ہم دین اسلام میں داخل ہو گئے کیا ہم اس کو سمجھ رہے ہیں کیا ہم اس کو کر پا رہے ہیں کیا واقعی اللہ کے سوا ہمارا کوئی معبود نہیں اور کیا واقعی ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اللہ کا بندہ اور رسول مانتے ہوئے ان کی سیرت پاک کو پہچان رہے ہیں دیکھ رہے ہیں مان رہے ہیں مطالعہ کر رہے ہیں غور کر رہے ہیں عمل کر رہے ہیں اور دوسری چیز استغفار کی کثرت ہے اور ان دونوں چیزوں سے اللہ کی رضا کا حصول ہوگا اور یہ صرف رمضان میں ہی سب سے زیادہ آسان ہے استغفار کیا ہے اپنے گناہوں کو ذہن میں رکھو پہلے تو ضروری نہیں ہے ہم مسلمان ہیں ہم کسی اور مذہب سے تعلق نہیں رکھتے کہ ہم مجمع اکٹھا کریں یا کم سے کم کسی ایک مولانا کو کھڑا کریں اور کنفیس کریں کہ ہاں جی ہم سے یہ ہو گیا نہیں ایسا نہیں ہے ہم صرف اللہ کو اپنے دل میں لا کر اپنے گناہوں کو اپنے دماغ میں بٹھا کر اپنے آپ سے شرمندہ ہوں اور اللہ تعالیٰ کو اس کا گواہ بنا دیں اور اسے یہ کہیں کہ ہم شرمندہ ہیں ہم پچھتاتے ہیں ہم مانتے ہیں کہ ہم غلط کار ہیں اور ہم یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم آئندہ نہیں کریں گے اور ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم آئندہ نہ کریں اب تمہارے ہاتھ میں ہے ہم انسان ہیں اور ہماری فطرت یہ ہے کہ ہم آج وعدہ کرتے ہیں اور کل کو توڑ ڈالتے ہیں ہم مجبور ہو جاتے ہیں ہم شیطان کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں ہم نفس کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں اور ان دو چیزوں کی کثرت جو ہے ہمیں رمضان میں رکھنا ہے کہ ہمیں اپنی خلقت کا مقصد کہ ہمارا معبود کون ہے اور ہم کیوں پیدا ہوئے ہمیں کیوں بنایا گیا اور ہمیں توبہ کرنی ہے اپنے اعمال کی اپنے اخلاق کی اپنے گناہوں سے اور اللہ کے قریب ہو جانا ہے توبہ کا مطلب یہی ہے رجوع کرنا پلٹ آنا لوٹ آنا ناظرین کرام اللہ تعالیٰ نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ تم سے گناہ نہیں ہوں گے اللہ کے رسول نے بھی کبھی یہ نہیں کہا کہ پکا وعدہ کر لو اور پھر گناہ نہ کرنا اس کے بعد گناہ کیا تو معافی نہیں ہے بلکہ یہاں تک فرمایا کہ جب جان حلقوم تک پہنچ جائے جب روح نکلنے والی ہوگی اس وقت تک توبہ کرتے رہو اور اس وقت تک اللہ تعالیٰ تمہاری توبہ کو قبول فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ نے بھی یہی فرمایا حدیث قدسی میں ہے کہ خدا کی قسم میں ان قوموں کو ان لوگوں کو ختم کر دوں گا اور ایسی قومیں پیدا کروں گا جو گناہ کریں گی توبہ کریں گی توبہ توڑ ڈالیں گی پھر گناہ کریں گی پھر توبہ کریں گی پھر توبہ توڑ ڈالیں گی
और मैं उनकी तौबा कबूल करूंगा। मैं तवाब हूं, मैं गफूर हूं, मैं रहीम हूं। मेरी ये सिफ्त कब काम आएगी? जब मेरे बंदे गुनाह नहीं करेंगे। तो ये दो चीजें अल्लाह को रजा, अल्लाह को राजी करती हैं, अल्लाह की रजा का हुसूल का बायस हैं, अल्लाह ताला की रजा हासिल करने का तरीका है, जो रमजान में सबसे ज्यादा होती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि रमजान में ये दो चीजें तो अल्लाह की रजा का हुसूल है, अल्लाह को राजी करने का बायस है, ये तो तुमको करना है, किया करो। एक तो तुम अपनी खिलकत का मकसद पहचानो कि तुम्हें अल्लाह ने इबादत के लिए पैदा किया है, इसको याद रखो, और दूसरे तौबा करते रहो और कसरत करो इस्तिग़फ़ार की, दिन रात सुबह शाम अपनी जुबान पर भी और अपने दिल में भी नादिम रहो कि मुझसे गलतियां होती हैं, होती रहेंगी, और ऐ अल्लाह तू तो माफ करने वाला है, तू सरापा अफ़ वो करम है, माफी को पसंद करता है, तू हम सबको माफ कर दे। हदीस शरीफ के अल्फाज हैं, अल्लाह ताला को इस दुआ से बढ़कर और कोई दुआ पसंद नहीं है कि ऐ अल्लाह उम्मत मोहम्मद पर मगफरत आमा फरमा दे। यानी सिर्फ अपने लिए ही तौबा नहीं, सिर्फ खुद ही लौट आना नहीं, बल्कि अल्लाह से ये दुआ भी करें कि तमाम उम्मत मुस्लिमा को अल्लाह ताला मुआफ़ फरमा दे। और दो चीज़ें और हैं, चार चीज़ों का कहा कि तलब करो, दो चीज़ें और हैं जिसके लिए फरमाया कि इसके सिवा कोई चारा नहीं, और ये जन्नत की तलब है पहली चीज़, और दूसरी आग से निजात है, आग से पनाह है। कि दो चीज़ें तो तुम अल्लाह को राज़ी करने के लिए मांगो और करो, एक तो कलिमा तैयबा है और एक इस्तिग़फ़ार है, और दो चीज़ें तुम सिर्फ अपनी ज़ात के लिए मांगो, और इसके सिवा कोई चारा नहीं कि अल्लाह ताला अगर तुम्हें यह ना दे तो तुम्हारे पास भागने बचने का भी कोई ज़रिया नहीं। उनमें से एक चीज़ जन्नत की तलब है, अल्लाह ताला से जन्नत मांगो और जन्नत में भी बेहतरीन दर्जे मांगो, और अल्लाह ताला से आग से निजात मांगो। अज़ीज़ाने गिरामी, मैंने अपने मुआशरे में अपने बहन भाइयों से, अपने पाकिस्तानी हिंदुस्तानी बहन भाइयों से सुना कि जन्नत तो मिल जाएगी, आखिर कलेमा गो हैं, मिलेगी तो ज़रूर, ये अल्लाह ताला का वादा है, अल्लाह के रसूल ने भी फरमाया कि जिसने कलेमा पढ़ा उसे जन्नत मिलेगी, भले कुछ अरसा सज़ा का काट लेंगे, कुछ दिन जहन्नुम में गुजार लेंगे, आमाल जो बुरे हैं, तो कुछ दिन जहन्नुम काट लेने के बाद बहरहाल जन्नत मिल जाएगी। अज़ीज़ाने गरामी, ये बहुत बड़ी गुस्ताखी है, ये बहुत बड़ी बेबाकी है, और मैं समझती हूँ कि अगर ज़रा सा गौर कर लिया जाए तो मैं इसको बदनसीबी भी कह सकती हूँ। ये बदकिस्मती है ऐसी सोच रखना भी कि कुछ दिन हम जहन्नुम में जल लें फिर जन्नत मिल जाएगी। हाँ, जन्नत मिलेगी तो ज़रूर, लेकिन जैसे हमारे मुआशरे में कोई कातिल है, उसको हम जेल भिजवा देते हैं, वो 12 साल 14 साल या कई साल सज़ा काट के लौटता है, सज़ा याफ्ता मुजरिम, सज़ा काट चुका है अपने जुर्म की, मगर क्या आप उस माशरे में उसको इज्जत देते हैं? क्या आप उस मुजरिम को पहली सी इज्जत देते हैं, एक इज्जतदार शहरी की तरह हैसियत देते हैं, बावजूद इसके कि वो अपने जुर्म की सज़ा पा चुका है? जन्नती लोग भी उन गुनहगार लोगों को जो आग की सज़ा काट के आए होंगे जन्नत में इज्जत नहीं देंगे, और जन्नती लोगों में भी उनका दर्जा सबसे नीचे होगा। इस बात पे राजी होने की ज़रूरत क्या है कि हम सज़ा काट के वहाँ जाएं? ऐसी सोच, इतनी बदनसीबी की सोच रखने की ज़रूरत क्या है, जब अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी में हर साल रमज़ानुल मुबारक बार बार भेज रहे हैं, तो क्यों ना हम इस रमज़ानुल मुबारक की ये चारों चीज़ें जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म भी है हासिल कर लें, अल्लाह ताला से तौबा भी करें, अल्लाह की तरफ लौट भी जाएं। और जब वो मुनादी करा रहा है, बार बार निदा दे रहा है, हर रात लोगों को जहन्नुम से आज़ाद कर रहा है, हम क्यों ना आज़ाद हो जाएं? हम क्यों ना आग से निजात मांगें? हम क्यों ना उससे जन्नत मांगें? और क्यों ना जन्नत के भी बेहतरीन दर्जे मांगें? अल्लाह ताला से बेहतरीन मांगना चाहिए। नाज़रीन कराम, अल्लाह के पास किसी चीज़ की कमी नहीं। हदीस कुदसी में आता है कि पूरी कायनात के जिन और इंसान
खुशकी पर रहने वाले, तरी में रहने वाले एक साथ एक मैदान में खड़े हो जाएं और मुझे अपनी तमाम फरमाइशें एक साथ बता दें और मैं सबकी सारी फरमाइशें एक साथ पूरी कर दूं, तो भी मेरे खजाने में महज इतनी सी कमी आएगी जो एक सुई को समुंदर में डुबोने से, समुंदर के पानी में कमी से आती है। अजीजाने गरामी, जब वो अपनी इतनी रहमत बता रहा है, जब वो अपनी इतनी फयाजी दिखा रहा है, जब वो अपने जूदो करम की तरफ बुला रहा है, तो क्यों ना हम उससे ले लें, क्यों ना हम उससे उसकी मगफिरत चाहें, क्यों ना हम उससे जन्नत तलब करें और जन्नत में भी जन्नतुल फिरदौस मांगें, बेहतरीन जन्नत मांगें, क्यों ना आग से निजात मांगें। जब हम जानते हैं उसने हमारी मट्टी गूंधी है, उसने हमें पैदा किया है, वो भी जानता है हमारी फितरत क्या है, गुनाहों से बाज हम नहीं आ सकते, हम नहीं रह सकते, हम आज बाज आते हैं कल हमसे तौबा टूट जाती है, कल हम छोड़ बैठते हैं, हम फिर मुलव्वस हो जाते हैं, कभी शैतान के बहकावे में आ जाते हैं, कभी अपने नफ्स के हाथों मजबूर हो जाते हैं, कभी हालात के हाथों मजबूर हो जाते हैं, बहाने हमारे पास हजारों हैं, तो क्यों ना फिर उससे वो मांगें जो वो देने को तैयार बैठा है। क्यों अपने तई हम खुद को मुजरिम बना के आग के लिए तैयार करें और आग के से निकल के जन्नत के लिए तैयार करें। अल्लाह ताला से बेहिसाब जन्नत की दुआ मांगनी चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत को पांच चीजें खास तौर से दी गई हैं जो पहली उम्मतों को नहीं दी गई। पहली चीज, रोजेदार के मुंह की बदबू अल्लाह के नजदीक मुश्क की खुशबू से भी ज्यादा बढ़कर है, जो पहली उम्मतों को यह हैसियत नहीं दी गई कि उनकी मुंह की बू को भी खुशबू से ज्यादा बढ़कर, और वो भी मुश्क की खुशबू से ज्यादा बढ़कर रुतबा दे दिया गया हो। दूसरा ये कि मेरी उम्मत के लोगों के लिए दरिया की मछलियां भी दुआएं करती हैं और इफ्तार के वक्त तक करती रहती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत के रोजादारों के लिए ये बात बताई। तीसरी चीज, जन्नत हर रोज इनके लिए आरास्ता की जाती है, सजाया जाता है जन्नत को, और अल्लाह ताला जन्नत को फरमाते हैं कि मेरे नेक बंदे दुनिया की मुशक्कतें छोड़कर अनकरीब तुम्हारी तरफ आएंगे। चौथी चीज, इस महीने में सरकश शयातीन, जिन और शयातीन कैद कर दिए जाते हैं कि वो रमज़ान में उन बुराइयों की तरफ नहीं पहुंच सकते, उन बुराइयों की तरफ लेकर इंसान को जा नहीं सकते जो गैर रमज़ान में, रमज़ान के अलावा दिनों में पहुंच सकते हैं। और नंबर पाँच, रमज़ान की आखिरी रात जो रोज़ेदारों के लिए आम मग़फ़िरत की जाती है। इस पाँचवीं चीज़ पर असहाब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, या रसूल अल्लाह, क्या ये रात लैलतुल क़द्र है? आपने जवाब दिया कि नहीं, ये रात लैलतुल जायज़ा है, यानी चांद रात, ये आखिरी रात है। और दस्तूर ये हुआ करता है कि जब मजदूर काम ख़त्म कर ले तो उसे उसकी मजदूरी दे दी जाए, और अल्लाह ताला उस दिन तमाम मुसलमान रोज़ेदारों को जो उन्होंने रमज़ान में मेहनत की होती है, अल्लाह ताला उनकी मजदूरी उन्हें अता फरमाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लैलतुल जायज़ा के बारे में जो कहा, इसके बारे में मैं आपको अलग से लैलतुल क़द्र और लैलतुल जायज़ा का बताऊंगी। आज मैं मौलाना मंजूर नौमानी के, जो उन्होंने अपनी किताब में रमज़ान के तीन अशरों के बारे में बताया, फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में पहले बता दूँ, आपने फरमाया कि रमज़ान तीन अशरों में तकसीम है। पहले दस दिन रहमत के हैं, दूसरे दस दिन मग़फ़िरत के हैं, और तीसरे दस दिन इत्क़ु मिनन्नार, यानी आग या दोज़ख़ से निजात के हैं। मौलाना नौमानी का मैं आपको बताती हूँ, वो यूँ कहते हैं कि एक वो असहाब हैं जो साहिब तक़वा हैं, वो जो हमेशा गुनाहों से बचने का एहतमाम करते हैं, वो कभी भी इनसे अगर गुनाह या कोई लग्ज़िश हो जाती है तो तौबा का एहतमाम करते हैं। ये लोग तौबा से अपने गुनाहों की सफाई और अपने दिल की पाकीज़गी कर लेते हैं। इन बंदों पर तो पहले अशरे में ही अल्लाह ताला की रहमत शुरू हो जाती है, ये तो पहले ही अशरे में इन पर बारिश हो जाती है। ये वो लोग हैं जो
साहिब तकवा हैं, इनके अंदर पहले से ये नेक लोग हैं, इनके अंदर तकवा है, ये शर्मिंदा लोग हैं, ये अल्लाह ताला से हर वक्त माफ़ी के तलबगार होते हैं, कभी गलती लग्जिश गुनाह कुछ भी हो जाए तो ये शर्मिंदा हो जाते हैं, फौरन माफ़ी मांग लेते हैं, तो पहले ही अशरे पे इन पर रहमत का नुजूल हो जाता है, बल्कि बारिश हो जाती। दूसरा तबका उन लोगों का है जो ऐसे मुत्तकी और परहेजगार तो नहीं हैं, लेकिन इस लिहाज से बिल्कुल गए गुजरे भी नहीं हैं। जब ये रमज़ान के इब्तदाई हिस्से में तौबा और इस्तग़फ़ार के ज़रिए और मेहनत के ज़रिए अपने आप को बेहतर बनाते हैं, अल्लाह की रहमत के लायक बना लेते हैं, तो इनकी मग़फ़िरत दरमियानी हिस्से में हो जाती है। इन्होंने ये तबके बनाए हैं, इन्होंने तकसीम की है इंसानों की, मौलाना मोहम्मद मंजूर नोमानी साहब ने, कि पहले रहमत के अशरे में, दूसरे मग़फ़िरत के अशरे में, तीसरे इत्क़ु मिनन्नार के अशरे में किस किस तरीके से किस किस तबके के लोगों को कैसे कैसे फ़ायदा होता है, फिर मैं आपको अपनी ज़ुबान से भी बताऊँगी। फरमाते हैं कि दूसरा तबका गए गुजरे लोग भी नहीं हैं, कभी ऐसे तो कभी वैसे हैं, आम तौर से गाफिल हैं, लेकिन ये अपने आप को रमज़ान में बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं, तौबा और इस्तिग़फ़ार भी करते हैं और अल्लाह ताला की रहमत के लायक ख़ुद को बना लेते हैं। तीसरा तबका उन लोगों का है जो अपने आप पर बहुत जुल्म कर चुके हैं और सिर्फ गुनाहों पर तवज्जो किया करते हैं, इनका हाल बहुत अबतर है और अपनी बदआमालियों से वो पूरी तरह से दोज़ख़ के मुस्तहिक़ हो चुके हैं। ये लोग भी जब रमज़ान के पहले और दूसरे अशरे में आम मुसलमानों के साथ रोज़े रख कर तौबा इस्तग़फ़ार करके अपनी सियाहकारियों की कुछ सफाई और तलाफ़ी कर लेते हैं, तो आखिरी अशरे में जो अल्लाह ताला का रहमत के जोश का अशरा है, जो आग से निजात का अशरा है, अल्लाह ताला दोज़ख़ से इनकी भी निजात फरमा देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान 30 दिनों का हो या 29 दिनों का, इनको तीन हिस्से बता दिए, रहमत, मग़फ़िरत और आग से निजात। अब ये जो तीन तबके इन्होंने बताए हैं, ये इसलिए मैंने बताया कि ये ज़्यादा आसान हो जाता है, हम लोगों की तकसीम कुछ इस तरह से है, कुछ लोग अल्लाह ताला को हर वक्त याद रखने वाले लोग हैं, उनके रुतबे बहरहाल हमसे बहुत बुलंद हैं, कुछ लोग कभी ऐसे हैं तो कभी वैसे हैं। रमज़ान में चूँकि अल्लाह ताला ने अपनी रहमत का को बहुत जोश दिलाया हुआ है और हर रात मनादी है, माफ़ी है, आम माफ़ी का ऐलान है, आग से निजात का ऐलान है, तो उसमें नेक लोगों के रुतबे और बुलंद हो जाते हैं और हम जैसे गुनाहगार लोग जो हैं वो भी धुलधुला के पाक हो जाते हैं। अब तीसरे वो लोग जो कभी भी अल्लाह ताला को याद नहीं करते, अपने नफ्स में बहुत मगन हैं और शैतान के अहकामात पर चलने को ज़्यादा आसान समझते हैं और इसलिए उन पर आग वाजिब हो गई है, जिसका उनको भी इल्म होता है। ये वो लोग हैं जो पहले अशरे के लोगों के साथ रोज़े रख के, दूसरे अशरे के लोगों के साथ रोज़े रख के, खुद पे थोड़ा बहुत कंट्रोल करके और तीसरे अशरे में आग से निजात वालों के साथ भी मिलकर तौबा करके, और उन दोनों लोगों के साथ इनके ऊपर भी अल्लाह ताला जो रहमत बरसाएंगे, आम माफ़ी का ऐलान फरमाएंगे, तो सभी बख्शे जाएंगे। हदीस शरीफ में आता है कि जब अल्लाह ताला आम माफ़ी का ऐलान फरमाते हैं और फरिश्तों को हुक्म देते हैं कि यहाँ बैठे लोगों को सबको जहन्नुम से आज़ादी की नवीद दे दो, यहाँ बैठे लोगों की तमाम दुआएं कबूल करने की खुशखबरी सुना दो, तो उसमें कुछ फरिश्ते आते हैं और वो आके अल्लाह ताला से फरमाते हैं कि या रब, यहाँ कुछ लोग ऐसे भी हैं जो उस वक्त तौबा मांगने को नहीं बैठे हैं, जो उस वक्त आग से निजात की दुआ नहीं मांग रहे हैं, वो महज अपने किसी काम से आए हैं, गुजरते गुजरते वहाँ रुक गए हैं इस तजस्सुस की नीयत से कि देखो तो यहाँ हो क्या रहा है, वहाँ कुछ लोग बैठे दुआ मांग रहे हैं, तो जो दुआ मांग रहे हैं सिर्फ उन्हीं को अता किया जाए, तो अल्लाह ताला फरमाएंगे नहीं, उनकी दुआओं में अल्लाह ताला ने वो बरकत और रहमत रख दी है कि उनके साथ साथ जितने और हैं जो वहाँ उस वक्त खड़े भी हैं, जो वहाँ से उस वक्त गुजर भी रहे हैं, उन सब पर भी रहमतों का नुजूल होगा, उन सब पर भी रहमतों की बारिश होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने नेक लोगों के साथ सोहबत किया करो, उनके साथ बैठा करो, उनके साथ बैठने से भी रहमतें आप पर नाजिल होती हैं, क्योंकि उन पर रहमतें नाजिल जब हों तो
तो उनके साथ जो लोग होंगे उन पर भी रहमतें नाजिल होंगी। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोस्ती के लिए भी फरमाया कि उलमा के साथ, नेक लोगों के साथ दोस्ती किया करो कि उनकी वजह से तुम पर रहमत नाजिल होगी। जो दुआ न मांगता हो वो दुआ मांगने वालों के पास भी बैठ जाएगा, तो अल्लाह ताला इन दिनों में रमज़ान में उनकी भी बख्शिश फरमा देंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अबादा बिन सामित रिवायत करते हैं कि आपने फरमाया कि रमज़ान का महीना आ गया है जो बड़ी बरकत वाला है, अल्लाह ताला इसमें तुम्हारी तरफ मुतवज्जे होते हैं और खुसूसी रहमत नाजिल फरमाते हैं, खताओं को माफ़ फरमाते हैं, दुआओं को कबूल फरमाते हैं और तुम्हारे तनाफुस को देखते हैं। अजीज़ाने गरामी, तनाफुस कहते हैं एक दूसरे से आगे बढ़ने की ख्वाहिश, आगे निकल जाना, दौड़ लगा देना। और मलाइका के सामने फ़ख्र फरमाते हैं, बस अल्लाह को अपनी नेकी दिखलाओ और बदनसीब है वो शख्स जो इस महीने भी अल्लाह की रहमत से महरूम रह गया। तनाफुस को अल्लाह ताला देखते हैं। तनाफुस क्या है? कि इस महीने में एक दूसरे से आगे निकल जाएं। वैसे भी नेकी के मामले में, अल्लाह ताला की इबादत के मामले में ये कंपटीशन तो बहुत अच्छा है, लेकिन रमज़ान में ये आसान हो जाता है तिलावत कुरान के ज़रिए और ख़ुद पर कंट्रोल करके, ज़ब्त नफ्स के ज़रिए। आम तौर से जो काम हमसे नहीं हो पाते हैं, आम तौर से जिन कामों की वजह से हम कुरान की तरफ, तिलावत की तरफ या नेकियों की तरफ रागिब नहीं हो पाते हैं, रमज़ान में वो आसान हो जाता है। रमज़ानुल मुबारक की अहमियत कुछ और चीज़ों की वजह से भी है। अज़ीज़ाने गिरामी, मुझे ख़ुद भी बहुत हैरत हुई जब मैं ये तैयार कर रही थी, तो मैं आपसे भी शेयर करूं कि तमाम आसमानी सहीफ़े, सिर्फ कुरान मजीद ही नहीं, तमाम आसमानी सहीफ़े रमज़ानुल मुबारक में ही नाजिल हुए हैं। अल्लाह ताला की ज़्यादातर किताबें इस माह मुबारक में नाजिल हुई हैं। कुरान मजीद लोहे महफूज पर आसमानी दुनिया से, आसमानी दुनिया पर लैलतुल क़द्र को नाजिल हुआ, जैसा कि कुरान मजीद में है, इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र, इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल मुबारक। तो ये साबित हुआ कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को एक मुबारक रात, लैलतुल क़द्र की रात नाजिल फरमाया आसमानी दुनिया पर। इसी तरह से पहली वही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ग़ारे हिरा में भी रमज़ानुल मुबारक में आई। 23 साल तक ये कुरान बाद में जब जब अल्लाह ताला का हुक्म हुआ नाजिल होता रहा, लेकिन पहली वही रमज़ान में और कुरान मजीद लैलतुल क़द्र आसमानी दुनिया पर अल्लाह ताला ने भेज दिया। हज़रत इब्राहीम को जो सहीफ़े हुए वो 1 रमज़ान और 3 रमज़ान को मिले। हज़रत इब्राहीम को जो सहीफ़े अल्लाह ताला के अहकामात मिले वो 1 रमज़ान को और 3 रमज़ान को मिले। हज़रत दाऊद को 18 रमज़ान और 12 रमज़ान को ज़बूर अता की गई। हज़रत मूसा को तौरात 6 रमज़ानुल मुबारक को अता हुई। हज़रत ईसा को इंजील 13 रमज़ान को अता हुई। अज़ीज़ाने गिरामी, तो ये साबित हुआ कि रमज़ानुल मुबारक अल्लाह ताला के नज़दीक इस कदर अहमियत का महीना है, इसको इस कदर अहमियत नाजिल है कि सिर्फ कुरान मजीद ही नहीं, ज़बूर भी, तौरात भी, इंजील भी और हज़रत इब्राहीम के सहीफ़े भी इसी मुबारक महीने में नाजिल हुए हैं। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। शुक्रिया।